अक्सर सोते समय जब व्यक्ति कठोर और छरछरी आवाज़ सांस लेते हैं और छोड़ते समय निकालते हैं, उसको खराटे कहा जाता है। खराटे की आवाज़ तब पैदा होती है जब हवा का बहाव गले की त्वचा में स्थित ऊतकों में कंपन पैदा कर देता है। खराटे सांस अंदर लेते समय आते हैं और खराटे की आवाज़ नाक या मुंह किसी से भी आ सकती है। यह आवाज़ सोने के बाद किसी भी समय शुरू और बंद हो सकती है। अधिकांश लोग सोते समय कभी न कभी खराटे ले ही लेते हैं। ज़्यादातर पुरुषों में खराटे मारने की प्रक्रिया सामान्य मानी जाती है। आमतौर पर खराटों की समस्या का कारण आनुवंशिक होता है। यदि परिवार का एक सदस्य खराटे मारता है तो अन्य सदस्यों को यह समस्या होने की अधिक संभावना होती है। उम्र बढ़ने के साथ साथ खराटे सामान्य रूप से होने लग जाते हैं। लगभग 40% पुरुष और 24% महिलाओं में खराटों की समस्या देखी जाती है। 70 साल की उम्र के बाद पुरुषों में खराटे आने की प्रक्रिया कम हो जाती है। पीठ के बल सोने से खराटे आने की संभावना अधिक होती है। शराब और अन्य नशीले पदार्थों का सेवन करने से गले की मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं, जिससे भी खराटे आने लग जाते हैं। जुकाम या अन्य एलर्जी के कारण बलगम का जमाव भी खराटे के कारण बन सकता है। खराटे की आवाज़ बहुत अधिक हो सकती है, यहाँ तक कि खुद खराटे मारने वाला व्यक्ति उनसे जाग सकता है। अधिकांश मामलों में लोगों को पता नहीं चल पाता कि वे खराटे मारते हैं। जो व्यक्ति खराटे मारते हैं उन्हें नींद से जागने के बाद सूखा मुंह और गले में जलन का एहसास हो सकता है। हल्के खराटे नींद में कोई बाधा नहीं डालते। ज़्यादा तेज खराटों के कारण शरीर में काफ़ी समस्याएं हो सकती हैं। जानते हैं खराटों के लक्षण। सोने के दौरान नाक से आवाज़ आना, दिन में ज़्यादा नींद आना, ध्यान देने में कठिनाई, सुबह सिर में दर्द होना, गले में खराश होना, नींद में बेचैनी, रात को सोते समय दम घुटना या हांफना, उच्च रक्तचाप, रात के समय छाती में दर्द, खराटों में बहुत ज़्यादा आवाज़ और दम घुटने से नींद से जागना, ये कुछ लक्षण हैं जो खराटों में नज़र आते हैं। जानते हैं खराटे के कारण। जब नाक और मुंह के अंदर से निकलने वाला रास्ता रुक जाता है या कम हो जाता है, तब खराटों की स्थिति पैदा होने लग जाती है। हवा का बहाव कम होने से निम्न कारण हो सकते हैं: नाक के वायुमार्ग में रुकावट, मांसपेशियों की कमजोरी, गले के ऊतकों में भारीपन, पैलेट का आकार बढ़ना और नरम होना। खराटों के लिए कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ। सबसे पहली दवाई है काली का 200 की 2 बूंदें 10-10 मिनट के अंतर से 3 बार लें। इसे आपको 15 दिन बाद फिर रिपीट करनी है। इसके अलावा लेमना माइनर 30 की 2 बूंदें सवेरे, 2 बूंदें दिन में और 2 बूंदें शाम को लें। और वैरम क्यू की 10 बूंदें सवेरे, 10 बूंदें दिन में, 10 बूंदें शाम को आधे कप पानी में मिलाते हुए लें। और साथ में खराटों की रोकथाम के लिए मोटापा है तो वजन घटाएं, एक तरफ मुंह करके सोएं, नेजल स्ट्रिप्स का प्रयोग करें, नाक की रुकावटों का इलाज कराएं, धूम्रपान करना छोड़ दें, पर्याप्त नींद लें, अल्कोहल और नशीली दवाइयों के सेवन से बचें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगली वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।